अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ दो पिस्टल हैं, इनको आपस में कंपेयर करके देखेंगे कि इनका प्रेशर क्या है, इनकी आवाज़ कैसी है और कितनी दूर से ये क्या डैमेज देती हैं। एक हमारे पास पिस्टल है CF98 नोरिनको कंपनी का है, दूसरा HS9। सबसे पहले हम नोरिनको से एक फायर करेंगे 50 मीटर की दूरी से, फिर देखेंगे कि ये टारगेट को कितना डैमेज देता है। पहला फायर हमने किया है, चलें आपको दिखाते हैं कि इसने कितना डैमेज दिया है। पहला फायर हमने CF98 से किया, वो यहाँ पर लगा है, जिसका डैमेज हम आपको पीछे तरफ से दिखाते हैं कि इसका क्या डैमेज आया है। और ये हमने फायर 50 मीटर से किया है। इसके बाद हम HS9 से फायर करेंगे 50 मीटर के मुफासले से, और आपको दिखाएंगे कि इसकी क्या रिजल्ट आती है और कितना डैमेज देता है। चलें फायर करते हैं। अभी हमने दूसरा फायर HS9 से किया है, जिसकी रिजल्ट आपके सामने है, ये इस जगह पर लगा है। अभी आपको पिछली तरफ से भी दिखाते हैं कि इसने कितना डैमेज दिया है पीछे से इसको। अभी हमने फायर कर लिया है एक एक, अभी हम दूसरा फायर करेंगे 100 मीटर से CF98 से। चले आपको दूसरा फायर दिखाते हैं। दूसरा फायर CF98 से ये हुआ है। चलिए आए आपको इसको बैक की तरफ से दिखाते हैं कितना डैमेज दिया है। हंड्रेड मीटर से HS9 से। अभी आपको दिखाते हैं जो HS9 से दूसरा फायर किया है, वो ये है। इसके बैक साइड से आपको दिखाते हैं इसने क्या डैमेज दिया। ये इसका बैक साइड से डैमेज ये। अभी इस फायर से हम टारगेट भी लेंगे और आपको दिखाएंगे कि इन पिस्टल्स का आवाज़ कैसा है और इनका रिकॉइल कैसा है। चले चेक करते हैं। CF98 से जो तीसरा फायर किया है उसकी रिजल्ट आपको दिखाते हैं कि उसने कितना डैमेज दिया है, और रिकॉइल भी दिखाएंगे आपको। यहाँ पे ये फायर लगा है। चलें अब आप इसको बैक साइड से दिखाते हैं। ये इस जगह पे लगा है। अभी हम आपको दिखाते हैं कि HS9 का रिकॉइल कितना है। अभी आपको HS9 से आखिरी डैमेज दिखाते हैं जो फायर करके दिखाया है। व्यूअर्स, आपने देखा कि हमने इन दोनों पिस्टलों से टेस्ट फायर लिए और टारगेट लिए, दोनों का डैमेज भी आपको दिखाया है और आपको दिखाया कि इन दोनों का रिकॉइल क्या है, दोनों के साउंड भी आपको दिखाएं। रिकमेंड करने के लिए मैं दोनों पिस्टल आपको रिकमेंड करूंगा कि ये दोनों पिस्टल बहुत ज़बरदस्त हैं। इनके टारगेट और इनका साउंड रिकॉइल बहुत अच्छे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है
तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमें अपनी राय कमेंट में बताएं। Thanks for watching.